ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਦਾ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹਨਾਂ ਇਹਨਾਂ ਉਦਮ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ। ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਇਹੋ ਜਿਹੜੇ ਇਕੱਠ ਨੇ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡਾ ਮਿਸ਼ਨ ਆ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਲਈ, ਇਹ ਉਹਦੇ ਲਈ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਸਟੈਪ ਫਾਰਵਰਡ ਆ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਸਟਰਗਲ ਆ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲਾਈਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਇਹ ਗ੍ਰਾਸ ਰੂਟ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਆ, ਜਿੱਥੇ ਲੱਖ ਲੱਖ ਦੇ, ਡੇਢ ਡੇਢ ਲੱਖ ਦੇ ਇਕੱਠ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਲਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਆ। ਹੁਣ ਇਹ ਬਹੁਤੀ ਦੇਰ ਨਹੀਂ ਗਈ, ਇਹ ਆਪਣਾ ਰਾਜ ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਪਹੁੰਚ ਰਿਹਾ। ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਹੈ ਆਪਣੇ CIA ਦੀ, ਵੀ 2015 ਤੱਕ ਆ ਜਿਹੜਾ ਇੰਡੀਆ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਫਾਰਮ 'ਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ, ਇਹਨੇ ਬ੍ਰੇਕਅਪ ਹੋਣਾ। ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਬੁਲਾਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ 2020 ਤੱਕ ਸਾਡਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਬਣਨਾ, ਸਾਡਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨ 2015 'ਚ ਹੀ ਬਣ ਜਾਣਾ, ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਆ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਸਿਰਫ ਗੱਲ 4-5 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਬਾਹਰ ਦੇ ਸਿੱਖ ਦੀ ਓਬਲੀਗੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਜ਼ੁਲਮ ਬਹੁਤ ਕੀਤਾ, 2.5 ਲੱਖ ਸਿੱਖ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਰਾਜ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਫੜ ਕੇ ਅੰਦਰ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਜਾਂ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਵੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਸੀ। ਕਰਨਲ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ, ਉਹਨਾਂ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਪਾਰਟੀ ਬਣਾਈ ਅਤੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਰਾਜ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਨਾ ਅੰਦਰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਉਹ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਪੰਜਾਬ ਹਾਈ ਕੋਰਟ 'ਚ ਗਏ ਔਰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਉਦੋਂ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਦਾ ਹੱਕ ਆ ਪੀਸਫੁਲੀ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਮੰਗਣ ਦਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਰਨਲ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਸਟਰਗਲ 'ਚ ਜਿੱਦਣ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਹਮਲਾ ਆਇਆ, ਉਹਦੇ ਮੈਸੇਜ ਸਾਨੂੰ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਵੀ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਜੇ ਆਪਣੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰਤਾ ਕਾਇਮ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਜਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੇ। ਔਰ ਇਹ ਚੈਲੇਂਜ ਸਾਨੂੰ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਐਕਸੈਪਟ ਕੀਤਾ। ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਕੌਮ ਹੈ ਔਰ ਸਾਧ ਸੁਖਵੰਤ ਸਿੰਘ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਉਹ ਇਸ ਜ਼ਾਲਮ ਨੂੰ ਸਬਕ ਸਿਖਾ ਕੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਪਰੰਪਰਾ ਸੀ ਉਹ ਕਾਇਮ ਰੱਖੀ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਆਪਣਾ ਸੁੱਖੇ ਅਤੇ ਜਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜਨਰਲ ਵੈਦਿਆ ਨੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਫੌਜ ਭੇਜੀ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਸਬਕ ਸਿਖਾਇਆ ਔਰ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪਰੰਪਰਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਕਾਇਮ ਰੱਖਿਆ ਔਰ ਫਾਂਸੀਆਂ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਲਿਸਟ 'ਚ ਅੱਗੇ ਕਤਾਰ ਬੜੀ ਲੰਮੀ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਇਹ ਸਾਡੀ ਹੁਣ 20ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੇ ਟਾਪ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਨੇ ਸੰਤ ਪਿੰਡਾਂਵਾਲਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਜਨਰਲ ਸ਼ਫੀਕ ਸਿੰਘ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਸਟਰਗਲ ਆ, ਇਹ ਬਾਹਰ ਦੇ ਸਿੱਖ ਦਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਆ ਇਹਦੇ 'ਚ। ਇਹਨਾਂ ਜਦੋਂ ਸਾਧ ਸਿਮਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਰੱਖਿਆ ਸੀ, US ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਪੈਣਾ ਪੈਣਾ ਕਾਂਗਰਸਮੈਨਾਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਦਸਤ ਕਰਵਾ ਕੇ ਇੰਡੀਅਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਲੈਟਰ ਭਿਜਵਾਏ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਸਿਮਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਦਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਆ, ਇੱਕ ਸਿਰਫ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਅੰਦਰ ਰੱਖਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦ ਮੁਲਕ 'ਚ, ਡੈਮੋਕਰੇਸੀ 'ਚ ਇਹ ਰਾਈਟ ਆ, ਹਰ ਫਰੀਡਮ ਆਫ ਸਪੀਚ ਆ, ਜੋ ਕੋਈ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿ ਲਈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਸੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ੁਲਮ ਆ ਉਹ ਘੱਟ ਹੋਇਆ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਹ ਤੋਂ ਖਰੀ 10 ਗੁਣਾ ਹੋਰ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦੇ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਏ ਸੀ ਆਪਣਾ ਸਾਜਿੰਦਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੇਜੀ ਅਤੇ ਬੀਬੀ ਮਨਜੀਤ ਕੌਰ, ਮੂਵਮੈਂਟ ਅਗੇਂਸਟ ਸਟੇਟ ਰਿਪਰੈਸ਼ਨ। ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਡਾਕਟਰ ਔਲਖ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਦੇ ਸਿੱਖ ਰੌਲਾ ਨਾ ਪਾਉਂਦੇ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ 2.5 ਲੱਖ ਸਿੱਖ ਮਾਰਿਆ, ਇਹਨਾਂ 2.5 ਮਿਲੀਅਨ ਸਿੱਖ ਮਾਰਨਾ ਸੀ, ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਆ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸੁਚੇਤ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਦ ਨਾ ਕਰਿਓ, ਇਹ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ 'ਤੇ ਰੱਖਿਓ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ, ਬਾਹਰ ਦਾ ਸਿੱਖ ਕਾਇਮ ਆ,
जे कित भी सिख से कोई गलत होंगे हर सिख की यह मॉरल ऑब्लीगेशन है, भावें वह अमरीका बैठा तो भावें यूरोप बैठा, वो सिख की हेल्प करना, भावें वह पग का इशू आ भावें होर किसी किस्म का इशू आ, ये साडा सारिआं दा मॉरल ऑब्लीगेशन आ। बेलजियम च पग का इशू आया से अपना उत्थे डेढ़ साल पहला पिछले साल की गल है, उत्थे भी मैनू भी इतों ना सद्या, उत्थे जाके उन्होंने जिहड़ी एजुकेशन डिपार्टमेंट से एक स्टूडेंट से अपना दसवें ग्रेड का कि ग्यारहवें का उन्होंने पग नहीं सी बनन दिंदे, उहदे लई सी उन्होंने एजुकेशन डिपार्टमेंट नूं मिले, अजे पता नहीं उन्होंने अजे अलाउ किया कि नहीं किया, एटलीस्ट असी उन्होंने अवेयर किया कि यह जिहड़ा ये पग है साडी ये साडा पार्ट है साडे रिलीजन का, तो जे असी केस रखने जदों मुंडा जवान हो जाता उन्होंने ढकना पग बननी बड़ी जरूरी आ, और उदों ही अपनिया अमरीका की फौज ये अलाउ किया अपना कलसी जी के मुंडे को जोड़ा कैप्टन कलसी तो एक मुंडा होर डेंटिस्ट है वह भी कैप्टन ही आना ला अलाउ किया उदों ही कि तुम पग के नाल अपनी फौज की नौकरी कर सकते जे, मैं कहा जी अमरीका की आर्मी अलाउ कर सकती है तो कि साडे बच्चे एजुकेशन स्कूलों नहीं अलाउ कर सकते, दैट ए बड़ा बड़ा स्ट्रोंग आर्गूमेंट से एंड आई होप इट दे हैव सक्सीडेड। खालसा जी राज बिना ना धर्म चले हैं, धर्म बिना सब दड़े मड़े हैं, जिहड़ियां कौमां को राज नहीं हुंदा वह कौमां खत्म हो जांदियां। अज दरबार साहब नूं गोल्डन टैंपल कहिंदे आ, ये सोना कदों चढ़िया सी हमलावर आते दरबार साहब को ढह ढेरी कर जाते, महाराजा रणजीत सिंह का राज आया और महाराजा रणजीत सिंह के वेले फिर राज वे सिखा के राज वे दरबार साहब से सोना चढ़िया सी, और यह सारी दुनिया हूँ अच्छ गोल्डन टैंपल के नाँ तो सारे जानते हैं, ये जी सिख हिस्टरी साड़ी जी हैगी वर्ल्ड वाइड रिकग्नेशन ये राज ने ये बड़ा व्डा हिस्सा पाया। हरी सिंह नलुआ ने तो उधरों आते होंगे सी अपने हमला और अफगानिस्तान तो सारा कतलेआम करके जो लुट मार के लै जाते धियां भैणां चों कढ़दे सी, सिख उत्थे कायम होए और सिखां पे जाके उस अफगानिस्तान नूं फतेह करके छे महीने महाराज अपना हरी सिंह नलुआ उत्थे बैठा रहा, और ये 1819 की गल है, कश्मीर जिहड़ा अफगानिस्तान का हिस्सा सी सिखा ने हरी सिंह नलुआ महाराजा रणजीत सिंह ने हमला करके अफगानिस्तान के कश्मीर इन्हों तो अड किया अफगानिस्तान तो, और अपने खालसा राज का पंजाब अपने का महाराजा रणजीत सिंह राज का हिस्सा बनाया। ये जिहड़ा कश्मीर है ये पहला अफगानिस्तान का सी 1819 तक, ये 1819 सिखा ने अपना हिस्सा बना के पंजाब का हिस्सा बनाया सी, जिस करके हुण भी आ कश्मीर का इशू इंटरनेशनल लैवल से भावें इनवॉल्व आ, इहदी आजादी की इन्ह की अपनी स्ट्रगल चल रही हिंदुस्तान का अद्धा सानू दे दिओ अगे नहीं मुसलमान साडी पापूलेशन ही उधर जाना, और ये अल्टीमेटली कोई ना कोई सल्यूशन बननी पड़नी आ, प्लेबिसाइट होना उत्थे और साल चुंदा दो चुंदा, लेकिन अडवाणी बिल्कुल ठीक कहिंदा कि इफ कश्मीर गोज इंडिया गोज उत्थे सैल्फ डिटरमीनेशन होना, यूनाइटेड नेशन का रेजोल्यूशन आ 1948 का, और जिदड़े उत्थे सैल्फ डिटरमीनेशन होया कश्मीर इन्हां कोलों चले जाना, और वो तो इंडिया की ब्रेकअप भी शुरू हो जाने आ, नागे ईस्ट लगे आ वो अपनी आजादी चाहते, असामी अपनी आजादी चाहते, सिख अपनी आजादी चाहते आ, ये ठीक है भी सिख लीडरशिप जी प्रेजेंट आ ये बड़ी उत्थे पागल होनी बहुत बेईमान ने, और इन्हें बीजेपी के नाल अपनी अलायंस की है, इन्हों बंदा पुछो बीजेपी ने ताडा बी नाश करने फिरते वो दुश्मन को तुम अपनी हुकूमत का पार्ट बनाते जे, तुम अपनी मौत को आपे वाजा मारते जे, लेकिन इन्हों सवाए अपनी करप्शन तो बिना कौम ना इन्हों कोई हित नहीं, लेकिन ये टाइम सदा नहीं रेंदे, मास मूवमेंट उत्थे बननी बननी आ, और जी स्ट्रगल इस वे अपनी हो रही है कानफ्रेंस रणजीत सिंह मान ने की, और जोड़ा इशू आनू खालिस्तान का इशू आजादी का इशू बना के हर एक गल करनी चाहिए है, ताकि जोड़े लोग इस इशू के नाल जुड़न, और सिख हमेशा ही आजादी मंगता है,
हर सवेरे शाम अरदास करते दोहरा पढ़ते राज करेगा खालसा की रहना पे। वो कई बार जब इन्हों कही जी और राज वो खालसा ये खालसा नहीं हो रहा ये साड़ी जी परंपरा में बदली जाते खालसा समान तो डिगना खालसा सिख कौम ही खालसा पंथ ही खालसा है और यह खालसे का राज होना ये बहुत नेड़े पहुँच गया। गुरु रूप साहिब संगत बार के सिख आप सारे रल मिल के उदम करना और ताड़ी बार के सिखा की बड़ी कंट्रीब्यूशन है जोड़ा उत्तर जरूर घट होया और जी आजादी की स्ट्रगल आनू आप कायम रखना। मैं हमने उतो आया सी ननकाणा साहब तो गुरु साहब का गुरु नानक देव जी महाराज का जन्मदिन मना के 14 दिसंबर उत्थे भी ननकाणा साहब 15,000 का कट सी 15,000 जब मैं बोलिया मेरे पास पंजवें खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लाए और 15,000 बंदे की जी जिंदाबाद की आवाज सी सारे ननकाणा साहब से गूंजदी सी। और उदो जब मैं वापस ब्रसल थानी आया सी उत्थे प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह आया सी उत्थे डेमोनस्ट्रेशन सिखा ने सारे यूरोप दे इकट्ठिया हो गए और जेडे कश्मीरी भी नाल सी उत्थे ह्यूमन प्लाजा के सर्कल से जिथे इन्हों का ऑफिस जिथे आया सी अपना प्राइम मिनिस्टर उत्थे डेमोनस्ट्रेशन की। ईवन जी यूरोपियन पार्लीमेंट है एक दिन पहला उत्थे प्रेस कॉन्फ्रेंस मैं की सी उतों के अपने लोकल सिंघा के कोआपरेशन के नाल और वो सारी उन्होंने जी सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस सी उन्हें रात को 11:50 सारी वर्ल्ड वाइड ARY उ टैलीविजन आने वर्ल्ड वाइड रिले करती सी। अगले दिन की डेमोनस्ट्रेशन भी रिले हुई सी और बाद मैं उत्थे आया सी अपना इंग्लैंड लैसटर गुरद्वारे गुरु रूप साहिब संगत सिख कैम है उत्थे उन्हें मैं इनवाइट किया भी तुम आओ और उत्थे मैं जब बोलने तो बाद जिस तरह मेरा सुभाव है पांच खालिस्तान के नारे लाए और नाल मैं बेनती की भी सिंह हर वारी अरदास तो बाद दोहरा पढ़ के बाद पांच नारे लाया करो डॉक्टर साहब तुम कहने की एक लौड़ है कि अगर ही आर एड ही लाने और जेडे दोहरा पढ़ने तो बाद सिखा की हम एक पर मेरी बेनती हर गुरुद्वारे के प्रबंधकों कि जे इंग्लैंड से लग सकते हैं तो अमरीका भी लगने चाहिए आ पांच खालिस्तान जिंदाबाद के नारे जरूर लाया करो। ये एक गुरु की हाजरी सिख जो उठ के अरदास करता वो मन टुमना आती है कि सानू राज चाहिए सी गुलाम आ और इस करके ये बहुत जरूरी है। और ये जिहड़ा नारा है हिंदुस्तान की सरकार की सीने जे गोलियां नूं वजदा और जिहड़े साडे गद्दार उत्थे बादल रखे अकाली ने इन्हां नूं भी जाके सीने च उत्थे गोलियां नूं वजदा आ। मैं तुहानूं ननकाणा साहब की एक होर उत्थे टैलीविजन सी उत्थे इंटरव्यू करनी मेरी की मैं तो राज की गल करनी सी उत्थे अपना मनमोहन सिंह दल खालसे दा इंग्लैंड दा उन्हें भी की उसके बाद सुरेंद्र सिंह सी SGPC का जिहड़ा जसे का हैड सी 3,000 सिख पंजाब तो आए थे वो गल कर लगा उस हौली पासे आसे पास दिया मारे मैं क्या राज की गल भी कर दे इतने हमने तू दौरा पढ़ना आ साढ़े जी मूँह तुम गला ना पाओ वो मैं असी मर के उत्थे आप दिन कट रहे हैं वो मैं ताे मूँह ज इसे करके गल पा रहा तुम मर के दिन ना पंजाब कटो तुम आनर के रिस्पैक्ट के नाल अपने दिन उत्थे कटो जे ता राज हो तुम मर के दिन कट्ट की लड़ नहीं। और पंजाब का अकाली महसूस कर रहा पंजाब का सिख महसूस कर रहा कि उत्थे गुलाम ने मर के उत्थे दिन कट रहे उत्थे किसी आनर के रिस्पैक्ट के नाल दिन नहीं कट रहे। ये सुरेंद्र सिंह जिहड़ा SGPC का मैंबर है अमृतसर जिले मेरा ख्याल करीब दुबली पिंड तक कितों का ये मैंने कहा कि उत्थे जी मर के दिन कट रहे हैं मैं क्या राज तुम मर के दिन कट्ट की लड़ नहीं आओ ये जोड़ा राज का साडा मैसेज है ये आप पहुँचा। और मैं जिस तरह मैं मेरी आदत आ पांच खालिस्तान के नारे ला के तथा खिमा मंगूंगा इन पहला मैं इतों के प्रबंधकों का फिर बहुत बहुत आ कमेटी का धन्यवाद करता और मेरी अपील आ उतों के सिख लीडरशिप में सिमरजीत सिंह मान में भी ये जी परसिस्टेंस आ बड़ी जरूरी आ जे खालिस्तान के इशू तो आए जे ये डटे रहो ये नहीं कि एक दिन कुछ होए तो मुड़के कुछ होए जे तुम डटे रहोगे तो सपोर्ट सिख होर भी करे और इस करके जो सा इशू आ खालिस्तान का ये तो ऐसा बिल्कुल उतो डिबेट नहीं होना और इन ओपनली उन्स्टिट्यूशनल भी कंस्टीट्यूशन भी अलाउ कर दी है खालिस्तान कॉन्फ्रेंसा भी करो राज हैराज की गल भी करो और राज के दिन साढ़े बहुत नेड़े आ गए और इन लफ्तों के नाल मैं ताड़ा फिर धन्यवाद करता और पंज के खालिस्तान के नारे ला के मैं मंगूंगा खालिस्तान खालिस्तान।
बहुत मन खुश होया। इन्होंने अपने विचार सांझे किए, मान साहब ने अपने खुले तौर पर संदेश भेजा है, अपनी सपोर्ट भी नाल जाहिर की है। सो बड़ी खुशी की गल है कि साड़ी लीडरशिप इकट्ठी हो के चले ता जो आने वाले समय के साड़ी मंजिल जिहड़ी है वो बिल्कुल नेड़े आवे। गल हैगी खुले लफ्जों के मैं कहना चाहना, अज हो सकता कोई मेरे तो वध गल की जाए। दास एक हाथ जोड़ के बेनती करता है साडे लीडर नूं, साडे सरकार जो जो कौम लीड ते रहे ने वो कट्ठे हो के चलन, ता जो सिख संगत नूं एक मैसेज असी कन्वे कर सकीए, ता जो उस रस्ते ते चल के असी जिस मंजिल दे उत्ते जाना है, जो कौज साडा एक है, एक मंजिल है, ता जो उन्हूं असी जल्दी तो जल्दी हासिल कर सकीए। इन्ना कुछ कहिंदा मैं हुण अनाउंस करदा हाँ, जो कि सरदार सुखविंदर सिंह जी हंसराब कैनेडा तो, सरदार प्रीतम सिंह जी जोगा नंगल, इमान सिंह जी मान, सुखदेव सिंह जी गिल, सुलखण सिंह जी अटवाल, अवतार सिंह जी भोगल, अवतार सिंह जी मनहास, सारे जने प्लीज स्टेज पर आके सरदार गुरमीत सिंह जी औरतने का सत्कार। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरू। जस सरदार जसवीर सिंह जी फ्रॉम फ्रंट भले सोनिहा